हेलो, वेलकम बैक टू आवर चैनल फिजिकम एकेडमी। दिस इज आयुष आर्यन एंड आई एम टीचिंग हियर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। वी हैव ऑलरेडी डिस्कस अबाउट द बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। वी हैव डिस्कस अबाउट इंडक्टिव इफेक्ट, रेजोनेंस इफेक्ट, मेसोमेरिक इफेक्ट, एंड वी इन द लास्ट क्लास वी हैव ऑलरेडी डिस्कस अबाउट वी वेर डिस्कसिंग अबाउट द हाइपर कॉन्जुगेशन, बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ हाइपर कॉन्जुगेशन। वी विल कॉन्टिन्यू थ्रू द एप्लीकेशन ऑफ हाइपर कॉन्जुगेशन। सो लेट्स प्रोसीड विद द नेक्स्ट स्लाइड। So this is our Yakin batch. You already know to this Yakin batch that we have this batch is started from 1st of July and it will end on the September. If you are new on this channel, please subscribe, and if you like the content, please share and like, share with your friends so that they also get the benefit of this channel. So as you know, all know that we provide you the physics course for IIT JAM and MS Entrance Examination, as well as the chemistry course for IIT JAM and MS Entrance Examination. So let's proceed with the next. We have already discussed these things, so go through. This is hyperconjugation. We have already discussed. These are the roles of hyperconjugation in the case of alkene. We have discussed about the stability of alkene. We have discussed about the alpha hydrogen and alpha carbon. More the alpha number of alpha hydrogen, more is the stability. These are the two questions I have given to you. So just take these questions, and I am going to give the answer. So we have discussed about the stability. So just count the alpha hydrogen. This is your alpha hydrogen here. 1, 2, because this is alpha carbon, adjacent carbon with a double bond. Okay, so how many alpha carbon is there? How many alpha carbon? 2, 2, 4, 2, 4, 8. 8 alpha hydrogen is there. Okay, 8 alpha hydrogen there, here 2 and 2, 4 only, 4 alpha hydrogen, and here 1, 2, 1, 2, 1. It means how many? 5 alpha hydrogen. So which alkene is more stable? More the number of alpha hydrogen, more is the stability of alkene. Okay, so which one is A is more stable? C and then B. This is your stability. Okay, next, count this alpha hydrogens. 2, 2, 4, 4, 4, 4. This is also adjacent carbon. This is also adjacent carbon, but no hydrogen is available. But this have 1, 2 alpha hydrogen. Okay. So total how many is there? 6 alpha hydrogen. And here 1, 2, 3, 1, and this side nothing. 1 alpha hydrogen. Okay. And this 1, 2, 3 alpha hydrogen. Just count the alpha hydrogen and get the stability of alkene. Okay, so first is the more stable, then C is the more stable, then B is more stable. Okay, A, C, B is the order of stability. Okay, let's proceed. We were talking about the Bates rule. Okay, Bates rule on bridge hydrocarbon. Bates rule, we were talking about the Bates rule. According to Bates rule, double bond or sp2 carbon never be at the bridgehead position. It means bridgehead position pe kabhi bhi aapka, this is your fused compound, this is your, just a second, so this is your compound. Suppose this is your bridge head position. Okay, this two carbon. Okay, so this will never be sp2 hybridized carbon. sp2 hybridized carbon नहीं हो सकता. What is the reason behind this? Simple सी बात है, ये जो आपका structure है वो non-planar. Okay, non-planar है. और अगर ये carbon sp2 हो गया तो ये हो जाएगा planar. Okay, हमें मालूम है कि sp2 क्या होता है. sp2 planar होता है, ट्राइगोनल प्लेनर. Am I right? ट्राइगोनल प्लेनर होता है. sp2 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन क्या होता है? ट्राइगोनल प्लेनर होता है.
अगर ऐसा होगा तो प्लेनर हो जाएगा, जिसके वजह से रिपल्सन बढ़ जाएगी, और रिपल्सन बढ़ गई, रिपल्सन इंक्रीज कर जाएगा तो स्टेबिलिटी क्या होगी, डिक्रीज कर जाएगी। इसीलिए sp2 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन नहीं हो सकता है उस ब्रिज हेड पोजीशन पे। दिस इज ऑल अबाउट द ब्रिज रूल। साथ साथ sp2 कौन कौन से हो सकते हैं, या तो पॉजिटिव चार्ज और या तो डबल बॉन्ड, ये दोनों नहीं हो सकता है, पॉजिटिव चार्ज और डबल बॉन्ड नहीं हो सकता है। ओके, ये हमें ध्यान रखना है। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस क्या हो सकते हैं हमारे पास, क्वेश्चंस क्या हो सकते हैं। एक क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ जहाँ पे आपके फर्स्ट क्लास का यूज होगा, डीलोकलाइजेशन और लोकलाइजेशन जो मैंने करवाया था। दिस इज नाइट्रोजन हियर। ओके, आपको बताना है कि यहाँ जो लोन पेयर है नाइट्रोजन के पास जो लोन पेयर है वो क्या है, लोकलाइज है या डीलोकलाइज है। तो आप यहाँ कहोगे कि यहाँ तो साफ साफ मुझे लोकलाइज दिख रहा है, लोकलाइज लोन पेयर है ना। बट यहाँ पे आप देखोगे तो पहली नजर में आपको लगेगा कि यहाँ तो डीलोकलाइजेशन होगा, क्योंकि तो कॉन्जुगेशन है ना, आपको लगेगा ये होना चाहिए। अगर आपने ब्रेड्स रूल नहीं पढ़ा है तो आपको लगेगा कि ये होना चाहिए, बट ये बन जाएगा फिर sp2 नाइट्रोजन, और sp2 नाइट्रोजन या कार्बन पॉसिबल नहीं है हमारे पास। किस केस में, ब्रिज हेड पोजीशन पे ये पॉसिबिलिटी नहीं है। यहाँ डबल बॉन्ड नहीं बन सकता, डबल बॉन्ड बनेगा तो ये वेरी वेरी अनस्टेबल हो जाएगा, और अगर वेरी अनस्टेबल हो गया तो फिर क्यों बना ही क्यों हम लोग। तो ये लोन पेयर जाएगा ही नहीं, कॉन्जुगेशन में जाएगा ना, क्योंकि सिंपल बात है ना, अगर गया तो प्लेनर हो जाएगा, और ये पूरी मॉलिक्यूल क्या है, नॉन प्लेनर है, तो दिक्कत होगी, रिपल्सन क्रिएट हो जाएगी। ओके, तो ये भी लोकलाइज्ड है, ये भी डीलोकलाइज नहीं है, लोकलाइज्ड है ये लोन पेयर, यहाँ नहीं जाएगा, डबल बॉन्ड नहीं बनाने जाएगा। तो दिस इज कॉन्सेप्ट, ब्रेट्स रूल का यूज यहाँ पे होता है। ओके, दोनों के दोनों लोकलाइज्ड है। और साथ साथ नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, उसमें एक और चीज सीखेंगे। ओके, एक और क्वेश्चन है हमारे पास, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो एग्जाम में भी आपको देखने को मिलेंगे। ये हमारे पास यहाँ पॉजिटिव चार्ज है जो कि यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज यहाँ है। ओके, और यहाँ पे कहाँ है, यहाँ पे आपको बताना है कि विच कार्बो कटायन इज मोर स्टेबल, मीन्स ऑर्डर आपको लगाना है कार्बो कटायन का। तो आप यहाँ देख लो, यहाँ ब्रिज हेड कार्बो कटायन है, यहाँ भी ब्रिज हेड कार्बो कटायन जो कि वेरी स्टेबल है, लेकिन यहाँ पे ब्रिज हेड कार्बो कटायन नहीं है। तो यहाँ पे हम लोग अल्फा कार्बन को काउंट कर सकते हैं, यहाँ पे दो अल्फा हाइड्रोजन काउंट कर सकते, दो अल्फा हाइड्रोजन। आप बोलोगे क्या यहाँ भी दो अल्फा हाइड्रोजन कैसे हुआ, यहाँ भी तो होगा अल्फा हाइड्रोजन, एक अल्फा हाइड्रोजन, नहीं उसे काउंट नहीं करेंगे, वो ब्रिज हेड कार्बन का अल्फा हाइड्रोजन काउंट नहीं होगा। अल्फा हाइड्रोजन काउंट होने का मतलब क्या है, अल्फा हाइड्रोजन क्या करता है, आपने पढ़ा है, अल्फा हाइड्रोजन अगर मैं काउंट करूंगा तो ये बॉन्ड यहाँ से उठ के यहाँ जाना चाहिए कॉन्जुगेशन में, जो कि डबल बॉन्ड का क्रिएशन करेगा, और यहाँ डबल बॉन्ड का बनना इज वेरी अनस्टेबल। सो अल्फा हाइड्रोजन उसे हम नहीं कह सकते, अल्फा हाइड्रोजन हम उसे नहीं कह सकते, सिर्फ दो अल्फा हाइड्रोजन होगा यहाँ पे, यहाँ पे तीन अल्फा हाइड्रोजन आप नहीं कह सकते हो। तो इसके पास तो अल्फा हाइड्रोजन है, वो हमने देख लिया। ओके, बट ये दोनों का क्या, ये दोनों दोनों ब्रिज हेड कार्बन पे है, लेकिन एक एक डिफरेंस क्या है, मैं बहुत बार बोला हूँ कि जब भी आप क्वेश्चन कंपैरिजन का करते हो तो आप देखो कि डिफरेंस क्या है सब में। तो यहाँ डिफरेंस आपको दिख रहा है कि यहाँ पे जो ऊपर का जो कार्बन है वो एक है, और यहाँ पे दो कार्बन, यहाँ मतलब रिंग बन रही है, इसका मतलब ऐसा है कुछ, ये ऐसा है। ओके, और ये कैसा है, ये ऐसा है आपके पास। तो आपको यहाँ पे ये देखना है कि किसमें ज्यादा स्ट्रेन होगा। तो यहाँ पे देख रहे हो रिंग बन रही है, ठीक है, तो इसमें स्ट्रेन घटेगी, जैसे जैसे ये पोजीशन यहाँ पे नंबर ऑफ कार्बन बढ़ता जाता है वैसे वैसे स्ट्रेन घट जाएगी।
स्ट्रेंथ डिक्रीज करेगी, तो फिर रिंग का साइज बढ़ेगा, साइज बढ़ेगा तो स्ट्रेंथ घटता है, और स्ट्रेंथ घटेगा तो स्टेबिलिटी क्या होगी, बढ़ जाएगी, स्टेबिलिटी क्या होगी, बढ़ जाएगी। तो अगर मैं सबसे ज्यादा स्टेबल की बात करूँ तो सी होगा, क्योंकि वो तो ब्रिज हेड पर ही नहीं है और उसके पास अल्फा हाइड्रोजन भी है। इसके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं, आप ये मत कहना कि इसके पास अल्फा हाइड्रोजन है, ये तो अनस्टेबल है। अल्फा हाइड्रोजन अगर होगा तो यहाँ से यहाँ जाएगा, जो कि अनस्टेबल कर देगा, अल्फा हाइड्रोजन से काउंट ही नहीं करेंगे हम। ओके, तो सी इज मोर स्टेबल देन देन क्या होगा, देन बी और ए। तो ए में तो अनस्टेबिलिटी होगी, क्योंकि यहाँ पे जो होगा एंगल स्ट्रेन बहुत ज्यादा होगा, एंगल स्ट्रेन क्या होगा, बहुत ज्यादा होगा। यहाँ पे एंगल स्ट्रेन क्या होगा, बहुत कम होगा, एज कंपेरिजन टू फर्स्ट वन कम होगा। ओके, तो बी उसके बाद आएगा और उसके बाद ए आएगा। तो दिस इज योर स्टेबिलिटी ऑर्डर, आई थिंक यू यू अंडरस्टैंड। नाउ नेक्स्ट एक और क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, बहुत अच्छे क्वेश्चन हैं ये सब सारे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, ये आपका ये क्या है, ब्रिजिंग हाइड्रोकार्बन ही है ये भी, ठीक है, इसी को आप वैसे लिखते हो। ओके, ये पहला कंपाउंड हो गया, तो आपको अल्फा हाइड्रोजन भी देखना है, साथ साथ ये भी ध्यान रखना है कि क्या ब्रिज हेड कार्बन के पास तो पॉजिटिव चार्ज या डबल बॉन्ड नहीं है, तो नहीं, अगर होगा तो वेरी अनस्टेबल हो जाएगा, चाहे उसके पास कितना भी अल्फा हाइड्रोजन हो। अल्फा हाइड्रोजन तो वो काउंट ही नहीं करते, इसीलिए नहीं काउंट करते, क्योंकि तो पहले ही अनस्टेबल हो गया। ए बी सी डी आपको बताना है कि विच ऑर्डर ऑफ स्टेबिलिटी ऑफ अल्किन बताना है। तो आप एक काम करो, पहले इसको बना लो इस फॉर्म में, तो ज़्यादा बेहतर आपको समझ में आएगा। ये एक कार्बन का ऐसे है, डबल बॉन्ड यहाँ पे, ओके, यहाँ पे डबल बॉन्ड इस कार्बन के पास, वन और टू बोलोगे तो वन और टू यहाँ पे आएगा। इसकी बात करें तो कैसे आएगा, वन टू टू, टू सिर्फ टू है, ऐसे आएगा डबल बॉन्ड यहाँ। इसकी बात करें तो ये सिंगल आएगा। आप यहाँ देखो कि पहले तो आपको देखना है कि ब्रिज हेड पे तो डबल बॉन्ड नहीं है, ब्रिज हेड पे रहेगा तो फिर देखना ही नहीं है कुछ, उसको हटा देना। तो ब्रिज हेड पे कौन कौन सा है, ये कार्बन ब्रिज है, ब्रिज हेड है, ब्रिज हेड कार्बन ब्रिज हेड यहाँ पे नहीं है, तो ये दोनों में तो ब्रिज हेड पे, तो इन दोनों को तो लास्ट में रखेंगे सबसे। अब देखते हैं ये दोनों को लास्ट में कब रखेंगे, तो ये दोनों तो वेरी अनस्टेबल हो जाएगा अल्किन। इनमें देखते हैं, इसको और इसको देखते हैं, तो इसमें अल्फा हाइड्रोजन गिनो आप, CH3 मीन्स थ्री अल्फा हाइड्रोजन, यहाँ का तो अल्फा हाइड्रोजन आप काउंट करोगे नहीं, ओके, यहाँ का भी नहीं करोगे, क्योंकि तीन अल्फा हाइड्रोजन इसी के पास है, और ये स्टेबल होगा, क्योंकि इसके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, बट ये स्टेबल, ये भी स्टेबल है एज कंपेरिजन टू दिस टू वन स्टेबल है, क्योंकि ये ब्रिज हेड पे डबल बॉन्ड नहीं है कम से कम। और यहाँ देखते हैं, यहाँ पे एक कार्बन का रिंग है, यहाँ दो रिंग है, तो ये ज्यादा स्टेबल होगा, क्योंकि स्ट्रेन इसके कंपेरिजन में इसमें कम स्ट्रेन होगा, लेस स्ट्रेन, क्योंकि रिंग की साइज बढ़ गई ऊपर वाले की, तो सबसे ज्यादा स्टेबल तो डी होगा। फिर क्या होगा, सी, क्योंकि ब्रिज हेड पे नहीं है सी। अब इन दोनों में देख लेते हैं, सिंपल सा है, ये अनस्टेबल होगा, ये ज्यादा स्टेबल होगा, दोनों के कंपेयर, दोनों को कंपेयर करें तो, क्योंकि ये रिंग स्ट्रेन यहाँ पे रिंग स्ट्रेन क्या होगी, रिंग स्ट्रेन घट जाएगी, क्योंकि साइज बढ़ रही है, कार्बन नंबर ऑफ कार्बन बढ़ रहा है ऊपर, तो ए फिर क्या हो जाएगा, बी फिर हो जाएगा ए, दिस इज योर ऑर्डर, डी सी बी ए। तो ये था आपका ब्रेड सोल के बारे में, बहुत इंपॉर्टेंट था। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं हम लोग हीट ऑफ हाइड्रोजिनेशन, नेक्स्ट एप्लीकेशन है हीट ऑफ हाइड्रोजिनेशन। ये लेक्चर थोड़ा लंबा जाएगा, मैं आज ही की क्लास में स्टार्ट करूंगा आपका एसिडिटी कॉन्सेप्ट, ओके, मींस एसिडिक कैरेक्टर कॉन्सेप्ट इन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, मैं इसको स्टार्ट करूंगा आज ही के लेक्चर में। ओके, सो बी रेडी बी प्रिपेयर्ड। हीट ऑफ हाइड्रोजिनेशन क्या होता है, सबसे पहला बात तो हम डेफिनेशन की बात करेंगे। अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी रिलीज्ड, हीट एनर्जी रिलीज्ड इन द कन्वर्जन ऑफ अनसेचुरेटेड
सिस्टम टू सैचुरेटेड सिस्टम, कितना अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी रिलीज होगा अनसैचुरेटेड को सैचुरेटेड बनाने में? तो ये इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि हाइड्रोजिनेशन का मतलब ये होता है कि डबल बॉन्ड कार्बन या ट्रिपल बॉन्ड कार्बन को आप किस में कन्वर्ट कर दो, सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट कर दो। मीन्स आप हाइड्रोजन को ऐड कर दो, हाइड्रोजन को ऐड कर दो। आपने पढ़ा होगा बचपन में, मीन्स 11th 12th में आपने पढ़ा होगा हाइड्रोजिनेशन ऑफ अल्कीन, हाइड्रोजिनेशन ऑफ अल्काइन, जहाँ पे हम क्या यूज करते थे, जैसे एक एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ, दिस इज योर इथीन। आप क्या करते थे, कैटलिस्ट लेते थे H2 के साथ, PD, सॉरी निकल कैटलिस्ट या PD लेते थे हम लोग, तो क्या बनता था, हाइड्रोजन आ जाता था यहाँ पे, बॉन्ड को तोड़ के हाइड्रोजन आता था। ओके, ये आपने पढ़ा है हाइड्रोजिनेशन, से क्या कहते हैं हम लोग, हाइड्रोजिनेशन कहते हैं, हाइड्रोजन का एडिशन डबल बॉन्ड में। तो इस केस में आपने क्या किया, आपने इस डबल बॉन्ड को तोड़ा, इस पाई बॉन्ड को आपने क्या किया, ब्रेक किया। पाई बॉन्ड ब्रेक होगा तभी तो सिंगल बॉन्ड बच रहा है, और फिर हाइड्रोजन को आप जोड़ रहे हैं, तो ब्रेकिंग भी हो रहा है और साथ साथ बॉन्ड बन भी रहा है। तो बॉन्ड ब्रेक भी हो रहा है और बॉन्ड बन भी रहा है, ठीक है, बॉन्ड ब्रेक भी हो रहा है, पाई बॉन्ड बन रहा है, और सिग्मा बॉन्ड, पाई बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, सिग्मा बॉन्ड बन रहा है। ओके, तो जब पाई बॉन्ड ब्रेक करेगा, ध्यान समझिएगा, तो उसको ब्रेक करने के लिए हमें एनर्जी देनी पड़ेगी, एनर्जी देनी पड़ेगी। लेकिन जब सिग्मा बॉन्ड बनेगा, सिग्मा बॉन्ड जब बनेगा तो एनर्जी क्या होगी, रिलीज होगी, रिलीज एनर्जी। ओके, आपको मालूम होगा कॉन्सेप्ट क्या कहता है, कि बॉन्ड ब्रेक करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, एनर्जी प्रोवाइड करना पड़ता है, और बॉन्ड बनाने के लिए क्या करना पड़ता है, बॉन्ड फॉर्मेशन के लिए क्या करना पड़ता है, बॉन्ड फॉर्मेशन के लिए एनर्जी रिलीज हो जाती है। ओके, बॉन्ड जब बनेगा तो एनर्जी रिलीज होगी, और तोड़ना है तो एनर्जी देना होगा, ठीक है, तो ये हम जानते हैं। अब मान लो आप हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन किसे कह रहे हो, उस चीज को समझाना है आपको। सपोज करो कि ये हमारे पास है अल्किन, मान लो, तो इसे बॉन्ड ब्रेक करने के लिए मैंने दिया 200 किलो जूल पर मोल। ओके, तो बॉन्ड ब्रेक हो गया, लेकिन मान लो जो ब्रेक हुआ है तो 200 किलो जूल पर मोल हमने दिया, तो इसमें से मान लो कि 150 150 किलो जूल पर मोल आपका यूज हुआ ब्रेक होने में, तो 50 किलो जूल पर मोल बच गया, 50 किलो जूल पर मोल बच गया आपके पास, ब्रेक नहीं किया, तो वो क्या हो गया, रिलीज हो गया, क्या हो गया, रिलीज हो गया। रिलीज अमाउंट कितना हुआ, 50 किलो जूल, क्योंकि बना भी तो बॉन्ड, बॉन्ड बनेगा तो रिलीज होगा, तो बचा हुआ एनर्जी क्या हो गया, रिलीज हो गया। इस रिलीज एनर्जी को क्या कहते हैं हम लोग, अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी रिलीज टू कन्वर्जन फ्रॉम अनसेचुरेटेड टू सेचुरेटेड इज कॉल्ड एज हीट ऑफ हाइड्रोजिनेशन। इसी को हम लोग हीट ऑफ हाइड्रोजिनेशन कहते हैं। मीन्स हाइड्रोजिनेशन करवाने वक्त, मतलब एडिशन ऑफ हाइड्रोजन करवाने वक्त कितना एनर्जी रिलीज कर रहा है, एनर्जी रिलीज कितना कर रहा है, तो रिमेनिंग एनर्जी जो है वो 50 किलो जूल है। ये मैं एग्जाम्पल लेकर चल रहा हूँ, ऐसा कोई डाटा है नहीं फिक्स, ठीक है। नेक्स्ट, अब इसका, इसमें अल्फा हाइड्रोजन का क्या रोल है, इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन का क्या रोल है, तो सबसे एक पॉइंट मैं लिखूंगा, नोटेड पॉइंट, बहुत इंपॉर्टेंट है, एक रिलेशन है, हीट ऑफ हाइड्रोजिनेशन, हीट ऑफ हाइड्रोजिनेशन इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू स्टेबिलिटी ऑफ अनसेचुरेटेड सिस्टम। जितना ज्यादा अनसेचुरेशन सिस्टम स्टेबल होगा, मीन्स जितना ज्यादा डबल बॉन्ड स्टेबल होगा, उतना हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन घट जाएगा, उतना ही हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन घट जाएगा। मीन्स क्या कह सकते हैं, जितना ज्यादा हाइपर कॉन्जुगेशन स्ट्रक्चर्स होंगे, उतना ज्यादा अनसेचुरेटेड सिस्टम स्टेबल होता है। तो जितना ज्यादा हाइपर कॉन्जुगेशन स्ट्रक्चर्स, उतना ही हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन क्या हो जाएगा, घट जाएगा। इसका मतलब ये भी कह सकते हैं, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू हाइपर कॉन्जुगेशन, हाइपर कॉन्जुगेशन बढ़ेगा तो स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी, बढ़ेगी, और स्टेबिलिटी बढ़ेगी तो हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन घटेगी। अब इस चीज को हमें समझना पड़ेगा, कैसे, एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। ओके,
दो एग्जांपल लेते हैं हम लोग, CH3, CH3, H, H, H. तो आपको इसमें बताना है कि हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन किसका ज्यादा है या कम है, ठीक है? तो ए और बी में आपको बताना है ऑर्डर किसका ज्यादा होगा। तो आप यहाँ देखो, यहाँ अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं, 3 अल्फा हाइड्रोजन, 3 अल्फा हाइड्रोजन, टोटल अल्फा हाइड्रोजन कितना हो चुका है, 6 अल्फा हाइड्रोजन, मतलब हाइपर कंजुगेशन स्ट्रक्चर 7 हो जाएगा। यहाँ पे अल्फा हाइड्रोजन गिनोगे तो आप 3 अल्फा हाइड्रोजन से दिख रहा है, ये अल्फा कार्बन है तो अल्फा हाइड्रोजन 3 है, फिर यहाँ 6 है, यहाँ 3 है, ए वाले में 6 है, बी वाले में 3 है। तो अगर इसका बात आप करोगे 6 अल्फा हाइड्रोजन, तो इसका स्टेबिलिटी क्या हो गया, स्टेबिलिटी इंक्रीज कर गया। स्टेबिलिटी ऑर्डर की बात करें तो ए इज ग्रेटर देन बी, ओके? और अगर ये ज्यादा स्टेबल है, अगर ये ज्यादा स्टेबल है, स्टेबल ज्यादा है, तो हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन क्या हो जाएगा, घट जाएगा। अभी अभी हमने पढ़ा था रिलेशन, हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन घट जाएगा, स्टेबिलिटी बढ़ेगी तो अल्किन की। तो ये हो जाएगा हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन का ऑर्डर। तो अब आपके मन में एक सवाल होगा कि ऐसा क्यों हुआ, स्टेबिलिटी बनने से हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन क्यों घट रही है। अब आपको समझना होगा, अब मान लो कि आपने फर्स्ट वाला, मैं फर्स्ट वाले को लेकर चल रहा हूँ, ओके? इसको मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ क्यों हुआ ऐसा। ये मोर स्टेबल है तो इसमें हाइड्रोजन को ऐड करना थोड़ा मुश्किल है, मुश्किल मुश्किल होगा हाइड्रोजन ऐड करना। और अगर हाइड्रोजन ऐड होगा, इसका ये डबल क्यों स्टेबल क्यों है, क्योंकि ये डबल बॉन्ड स्टेबल है, एक अल्किन स्टेबल है, डबल बॉन्ड स्टेबल है, इसका तोड़ना मुश्किल होगा। मींस एनर्जी जो एब्जॉर्ब होगा तोड़ने में, किसमें, ब्रेक करने में, ब्रेक करने में जो एनर्जी यूज होगी वो क्या हो जाएगा, वो ज्यादा हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा। और मान लो कि आपने कहा कि मैंने 200 किलो जूल एनर्जी दिया था और ये स्टेबल है, इसलिए हो सकता है 180 किलो जूल इसको तोड़ने में ही सिर्फ लग जाए, तो बचा हुआ एनर्जी कितना रिलीज होगा, सिर्फ 100 किलो जूल पर मोल। तो आपको समझो, आप समझो बात को, समझो मैंने इसी एनर्जी को कहा था ना कि हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन है जो रिलीज होगा। अगर ज्यादा स्टेबल नहीं होता तो एक मान लो आप 150 किलो जूल पर मोल ही बनता, यूज होता, तो इस केस में कितना निकलता, 50। आप देख लो किसमें ज्यादा है, अनस्टेबल वाले में, स्टेबल वाले में, स्टेबल वाले में कम है, अनस्टेबल वाले में ज्यादा है। और सिंपल सी बात है ना, हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन मींस रिलीज कितना हो रहा है, रिलीज। तो हाइड्रोजनेशन करना किसमें टफ है, इसमें टफ है, इसमें टफ है, क्योंकि स्टेबल है तो टफ है, टफ है तो इसका मतलब एडिशन नहीं हो रहा है, और अगर एडिशन नहीं हो रहा है तो हीट भी क्या होगा, कम निकलेगा। एडिशन करना मुश्किल है तो हीट भी क्या होगा, कम निकलेगा, और अगर एडिशन करना आसान हो जाता तो हीट भी क्या होता, कम निकल, ज्यादा निकलता। अगर एडिशन ऑफ हाइड्रोजन आसान है, इजी है, तो हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन ज्यादा निकलेगा, ज्यादा निकलेगा, एनर्जी ज्यादा निकलेगा, क्योंकि आसानी से हाइड्रोजन ऐड हो रहा है। समझ रहे हो बात को आप, आई थिंक समझ गए होगा। अगर नहीं समझ में आया होगा तो आप कमेंट करके बताना, मैं अगले क्लास में इसको फिर से डिस्कस करूंगा, ओके? तो आप उस रिलेशन को याद रखो, बाकी क्लियर हो जाएगी पॉइंट, ओके? अब इस पॉइंट को और समझते हैं, एक क्वेश्चन लेते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं, एक क्वेश्चन लेते हैं हम लोग, एक बेहतरीन क्वेश्चन लेते हैं। बस क्वेश्चन करना इंपॉर्टेंट है, आपको ऐसे ही क्वेश्चन दिखेंगे एग्जाम में भी, इसी में कुछ ट्रिकी क्वेश्चन होते हैं। ये डबल बॉन्ड आपको बताना है स्टेबिलिटी ऑर्डर, और साथ साथ ये भी बताना है कि हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन का ऑर्डर, जो जो स्टेबिलिटी का होगा उसका जस्ट उल्टा कर देना। CH3, 3 अल्फा हाइड्रोजन, 2 अल्फा हाइड्रोजन, और 2 इधर अल्फा हाइड्रोजन होगा, है ना, 2 इधर, तो टोटल कितना हो गया, 3 2 5 2 7, 3 2 5 5 2 7 अल्फा हाइड्रोजन, 7 अल्फा हाइड्रोजन भी है। इसमें कितना होगा, 1 2 3 4
3 2 6 6 2 8 3 2 6 3 2 5 5 5 2 7 7 यहाँ भी आ रहा है ना, 7 अल्फा हाइड्रोजन यहाँ आ रहा है। आई थिंक कुछ मिस्टेक मैंने किया क्वेश्चन में, जस्ट अ सेकेंड। यहाँ CH2 होगा और एक और कार्बन होगा CH3, मीन्स यहाँ 2 अल्फा हाइड्रोजन होगा सिर्फ। कितने अल्फा हाइड्रोजन होंगे? 2 अल्फा हाइड्रोजन, तो टोटल 2 2 4 4 2 6 सिक्स अल्फा हाइड्रोजन। ओके, यहाँ कितने हो रहे हैं? 3 3 2 5 5 2 7 अल्फा हाइड्रोजन, और यहाँ कितना होगा? 1 ओनली 1 1 अल्फा हाइड्रोजन। तो आपको बताना है कौन स्टेबल हो जाएगा। मान लो ए ए बी सी मैं कर रहा हूँ, फिर सबसे ज़्यादा स्टेबल बी होगा, फिर ए होगा, फिर सी होगा। अब आप ये स्टेबिलिटी ऑर्डर हो गया, अब आप हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन का ऑर्डर बता दो, सी फिर ए फिर बी। वेरी इजी, सी ए बी। ओके नेक्स्ट, एक और इंटरेस्टिंग करते हैं, वेरी इंटरेस्टिंग। हाइपर कॉन्जुगेशन का एक कॉन्सेप्ट है, सिर्फ अल्फा हाइड्रोजन आप इसमें काउंट नहीं करते हो, डबल बॉन्ड वाले में नहीं, कार्बोकैटायन में भी काउंट करते हो। ओके इसको आप देखो, अब आपको इसमें बताना है कि स्टेबिलिटी ऑर्डर क्या होगी, ए या बी स्टेबिलिटी ऑर्डर। तो आप कह दोगे इंडक्टिव इफेक्ट के अकॉर्डिंग कहो, इंडक्टिव इफेक्ट लग रहा है सर, इंडक्टिव इफेक्ट के अकॉर्डिंग तो हम जानते हैं सर कि जो ट्राइटियम होता है वो सबसे ज्यादा फिर ड्यूटेरियम फिर हाइड्रोजन करता है प्रोटियम, ये आपने मैंने पढ़ाया है, क्योंकि वाइब्रेशन लो होता है तो ज्यादा से ज्यादा इंडक्टिव इफेक्ट करता है क्योंकि अस्थिर होता है वहां पे। तो ये इसके इसके अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, बी इज ग्रेटर देन ए, स्टेबिलिटी हो जाएगा, यस और नो? बिल्कुल सही है, आपके अकॉर्डिंग ये होना चाहिए, बी इज ग्रेटर देन ए, क्योंकि सर इंडक्टिव इफेक्ट लग रहा है तो इलेक्ट्रॉन दे रहा होगा तो न्यूट्रलाइज हो रहा होगा, सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन कौन दे रहा होगा? D3 दे रहा होगा ज्यादा, क्योंकि ये ज्यादा अस्थिर है, अस्टेबल है अपने पोजिशन पे, वाइब्रेट कम कर रहा है। ओके ये हमने पढ़ा है। ओके ड्यू टू हैवियर हैवियर बॉडी हैवियर इन एटॉमिक मास हमने पढ़ा है, तो बी इज ग्रेटर देन ए होना चाहिए, बट गलत है, रॉन्ग। क्यों? क्योंकि यहाँ लगेगा हाइपर कॉन्जुगेशन, क्योंकि ये है अल्फा कार्बन और ये है अल्फा हाइड्रोजन, ये है अल्फा कार्बन, ये है अल्फा ड्यूटेरियम, तो लगेगा यहाँ पे हाइपर कॉन्जुगेशन। और मैं आपको बता दूं, यहाँ पे नोट करके मैं बता देता हूँ, यहाँ नोट करके रख लो, मेजोमेरिक इफेक्ट सबसे ज्यादा डोमिनेंट इफेक्ट होगा हमारे पास, फिर होगा रेजोनेंस इफेक्ट, फिर होगा हाइपर कॉन्जुगेशन, और फिर लास्ट में हम लोग किसको प्रायोरिटी देते हैं? इंडक्टिव इफेक्ट को। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आप लिख लो। इसीलिए यहाँ जो कॉन्सेप्ट है इंडक्टिव इफेक्ट का वो डोमिनेंट नहीं करेगा, बल्कि हाइपर कॉन्जुगेशन का कॉन्सेप्ट जस्ट इसका उल्टा हो जाएगा। अब क्या है हाइपर कॉन्जुगेशन का कॉन्सेप्ट, उस चीज को समझिएगा, समझाता हूँ। देखिए हमने पढ़ा था कि ये जो होता है, मान लो आप ये CH3, मान लो ये CH3 है, तो हमने क्या कहा था कि CH बॉन्ड ब्रेक करता है, सिग्मा बॉन्ड ब्रेक कर जाता है, सिग्मा बॉन्ड ब्रेक करता है और पाई बॉन्ड बन जाता है एडजेसेंट कार्बन के पास, है ना? ये पाई बॉन्ड बन जाता है, सिग्मा बॉन्ड ब्रेक करता है, तो CH ब्रेक करना चाहिए ना, ये ब्रेक होगा, ये ब्रेक होगा, तो ये ब्रेक कब होगा? जब जब ये बॉन्ड जो होगा इजिली ब्रेकेबल होगा, मतलब बॉन्ड स्ट्रेंथ जो होगी वो कम होगी, बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या होना चाहिए? कम कम होना चाहिए, तो इजिली ब्रेक हो जाएगा, इजिली ब्रेक होगा। ओके ये जरूरी नहीं कि हाइड्रोजन ही हो तभी हाइपर कॉन्जुगेशन होता है, अगर बॉन्ड सिग्मा बॉन्ड किसी के साथ, मान लो सिलिकन के साथ है, और ये अगर लेस स्ट्रेंथ का है एज कंपैरिजन टू कार्बन कार्बन, तो ये भी बॉन्ड क्या हो सकता है? टूट सकता है हाइपर कॉन्जुगेशन के केस में, क्योंकि तो मैं एक एग्जांपल दूंगा उससे ज्यादा और क्लियर होगा आपका। तो ऐसा मैंने कहीं लिखवाया था कि हाइड्रोजन का सिर्फ ब्रेक होता है, मैंने लिखवाया था सिग्मा बॉन्ड पाई और पाई बॉन्ड के साथ और पी ऑर्बिटल इंपिटी पी ऑर्बिटल के साथ ब्रेक करके कॉन्जुगेशन में आता है, इसको हम लोग नो बॉन्ड कॉन्जुगेशन भी कहते हैं। ओके हमने ये पढ़ा,
तो स्ट्रेंथ जिसकी कम होगी, अब आपको ये समझना होगा कि इस केस में, पिछले वाले केस में सीडी का स्ट्रेंथ ज्यादा है या सीएच का, कौन पहले यहाँ पे जाएगा, यहाँ पे पहले टूट कर कौन जाएगा, तभी तो हाइपर कॉन्जुगेशन आप करोगे ना, तो आपको ये समझना होगा। इसके लिए मेरे पास एक एनर्जी डायग्राम है, उसको समझिएगा तो समझ में आएगा। ये आप एनएमआर जब आप स्पेक्ट्रोस्कोपी पढ़ोगे तो ये ग्राफ पढ़ोगे आप, वाइब्रेशन का ग्राफ होता है, जहाँ पे आप कहते हो बॉन्ड स्ट्रेंथ के बारे में, कार्बन ट्राइटियम, कार्बन ड्यूटेरियम एंड कार्बन हाइड्रोजन। इसका मतलब है यहाँ पे जो एनर्जी हो रही है, एनर्जी इंक्रीज कर रही है, एनर्जी इंक्रीज कर रही है। ओके, यहाँ पे सबसे ज्यादा बिग बॉन्ड होगा, बिग बॉन्ड। यहाँ पे आते आते क्या हो जाता है, बॉन्ड टूटने लगता है, ये स्ट्रेचिंग के बारे में बताती है, ऐसे ऐसे वाइब्रेशन हो रहा है, वाइब्रेशन हो रहा है, वाइब्रेशन हो रहा है, ऊपर में सबसे ज्यादा वाइब्रेशन हो रहा है। तो जहाँ वाइब्रेशन ज्यादा होगा, वाइब्रेशन ज्यादा हो, हमने पढ़ा है ना कार्बन ट्रिटियम में वाइब्रेशन क्या होता है, वाइब्रेशन लेस होता है। क्यों, कारण क्या है, रीजन क्या है, क्योंकि एटॉमिक मास ज्यादा होता है। इसके पीछे मैंने एक इक्वेशन भी लिखवाया था, म्यू इज इक्वल टू 1/2 पाई सी अंडर रूट के बाई एम लिखवाया था, जहाँ पे मास इनवर्सली प्रोपोर्शन है। मास अगर ज्यादा हो जाएगा तो फ्रिक्वेंसी क्या हो जाएगी, घट जाएगी, और फ्रिक्वेंसी घटेगी तो वाइब्रेशन क्या हो जाएगा, लो हो जाएगा। तो कार्बन हाइड्रोजन के बीच में सबसे ज्यादा वाइब्रेशन होगा, और वाइब्रेशन ज्यादा होगा तो ब्रेक कर जाएगा, बिग बॉन्ड होगा एज कंपेरिजन टू कार्बन ड्यूटेरियम। कार्बन ड्यूटेरियम के कंपेरिजन में कार्बन हाइड्रोजन क्या होगा, कार्बन ड्यूटेरियम ज्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होगा एज कंपेरिजन टू कार्बन हाइड्रोजन। ओके, डन। ज्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होगा कार्बन हाइड्रोजन, टूटना मुश्किल हो जाएगा। इस केस में कार्बन ड्यूटेरियम का बॉन्ड टूटना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि स्ट्रेंथ ज्यादा है और कार्बन हाइड्रोजन आराम से टूट जाएगा। इसका साफ मतलब है कि यहाँ इंडक्टिव इफेक्ट ये ज्यादा लगा रहा है, लेकिन हाइपर कॉन्जुगेशन किस में ज्यादा होगा, ए वाले में। और हाइपर कॉन्जुगेशन अभी अभी हमने पढ़ा है कि इंडक्टिव इफेक्ट से ज्यादा डोमिनेट करेगा, तो मेन ऑर्डर क्या होगा, ए इज ग्रेटर देन बी। स्टेबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था, आई थिंक समझ में आ गया होगा। अगर कोई डाउट होगा तो आप कमेंट करके बता सकते हो नीचे, उसे समझा दिया जाएगा। और साथ साथ आप टेलीग्राम पे हमारे साथ जुड़ सकते हो, जहाँ पे आपके सारे क्वेश्चंस का आंसर दिया जाएगा, वहाँ पे डिफरेंट एडुकेटर्स, रिस्पेक्टिव एडुकेटर्स के द्वारा। ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट द डिफरेंट कॉन्सेप्ट इन द जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, एंड नाउ वी आर प्रोसीडिंग फॉर द एप्लीकेशन पार्ट ऑफ द जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। द मेन एप्लीकेशन इज एसिडिक एसिडिक कैरेक्टर एंड बेसिक कैरेक्टर। यहाँ से क्वेश्चंस बहुत सारे आते हैं, मैं यहाँ पे आपको बहुत सारा क्वेश्चंस करवाऊंगा, जैम का, एमएससी एंट्रेंस का भी, और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके सिलेबस के लिए। तो एसिडिक कैरेक्टर को समझते हैं हम लोग। सबसे पहले एसिड क्या होता है, तो एसिड्स क्या होते हैं, उनके डिफरेंट डिफरेंट डेफिनेशंस हैं। जैसे पहला थ्योरी जो था वो क्या था, आरहेनियस थ्योरी। क्या था, आरहेनियस थ्योरी, आरहेनियस थ्योरी। उसके बेसिस पे फिर एक क्या था, ब्रॉनस्टेन लॉरी थ्योरी। फिर क्या था, लुविस एसिड बेस थ्योरी। तो ये तीन थ्योरी के जरिए हम क्या करते हैं, एसिड बेस को डिफाइन करते हैं। तो हम जो यहाँ बात करेंगे, सिंपल एच आरहेनियस थ्योरी की बात करेंगे, ठीक है, इसकी बात करेंगे आरहेनियस थ्योरी की। आरहेनियस थ्योरी क्या कहता है, आरहेनियस थ्योरी कहता है स्पेसिस डेट डोनेट एच प्लस आयन। वैसे स्पेसिस जो कि क्या डोनेट करते हैं, एच प्लस आयन डोनेट करते हैं। एग्जाम्पल HCl, एच प्लस प्लस Cl माइनस, और ये कंप्लीट डिसोसिएट हो जाता है। अगर कंप्लीटेड कंप्लीट डिसोसिएशन होगा, उसे हम क्या कहेंगे, स्ट्रॉन्ग एसिड कहेंगे, स्ट्रॉन्ग एसिड कहेंगे, क्या कहेंगे, स्ट्रॉन्ग एसिड। और अगर पार्शियली डिसोसिएट होगा, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे ये क्या होगा, पार्शियली डिसोसिएट,
पार्शियली डिसोशिएट होगा तो क्या कहेंगे हम लोग वहाँ पे, बीक एसिड। और ये बीक एसिड है भी ऑर्गेनिक एसिड, बीक एसिड होती है, और ऊपर वाला जो है HCl वो मिनरल एसिड है, और मिनरल एसिड क्या होता है, स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। ओके, तो एसिड, एसिडिक स्ट्रेंथ की हम लोग बात करेंगे। ओके, तो उससे पहले कुछ और पॉइंट्स को समझते हैं, कुछ वैल्यूज। जैसे एसिड स्ट्रेंथ को हम लोग कैसे कैसे बता सकते हैं, पीके वैल्यू के थ्रू। पीके वैल्यू के थ्रू हम लोग एसिडिक स्ट्रेंथ को बताते हैं, ठीक है। तो हमें मालूम है पीएच इज इक्वल टू क्या होता है, माइनस लॉग ऑफ एच प्लस, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एच प्लस, ये होता है। और एक आपके पास टेबल होता है जहाँ पे आप कहते हो कि 0 से लेकर 7 और 7 से लेकर 14, 0 से लेकर 7 आप क्या कहते हो एसिडिक कैरेक्टर होगा, और 7 से लेकर 14 क्या कहते हो आप, बेसिक कैरेक्टर होगा। ये पीएच स्केल होता है, मालूम होगा आपको पीएच स्केल कहा जाता है इसे, जिसे हम यूज़ करते हैं लेबोरेटरी में, या डिफरेंट कलर्स शो किए जाते हैं। 0 पे सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, और 14 पे 14 पे सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बेस होगा। ओके, तो यहाँ से आप अब पीके वैल्यूज कैसे निकालते हैं हम वो समझते हैं। पीके वैल्यूज क्या है यहाँ पे, इस चीज़ को समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल CH3COOH, आपके पास एक एसिड ये पार्शियली डिसोशिएट हो रहा है CH3COO- प्लस एच प्लस। तो यहाँ पे आप बोलते हो कि यहाँ पे एक कॉन्स्टेंट आता है K, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, डिसोसिएशन कॉन्स्टेंट। कितना डिसोसिएट हुआ उसके बारे में समझ रहे हैं, डिसोसिएशन कॉन्स्टेंट। और इसे कैसे निकालते हैं आप इक्विलिब्रियम में, अगर आपने इक्विलिब्रियम पढ़ा हो थोड़ा सा कॉन्सेप्ट हो, तो प्रोडक्ट का कॉन्सेंट्रेशन डिवाइडेड बाई रिएक्टेंट का कॉन्सेंट्रेशन। ओके, इसे हम लोग क्या कहते हैं, के, क्या कहते हैं, के। अब आपको ये समझना है कि के यहाँ पे क्या है, एच प्लस पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो अगर के एच प्लस बढ़ेगा, अगर कंप्लीटली डिसोसिएशन होगा, मतलब एच प्लस का अमाउंट बढ़ जाएगा, एच प्लस बढ़ेगा तो के बढ़ेगा, एच प्लस बढ़ेगा तो के बढ़ेगा। और पीके इज इक्वल टू क्या होता है, जैसे पीएच हमने क्या लिखा था, माइनस लॉग ऑफ एच प्लस, है ना, लॉग ऑफ एच प्लस। और पीके क्या होता है, माइनस लॉग ऑफ के, लॉग ऑफ के। डिसोसिएशन कांस्टेंट कितना है उस पर डिपेंड करता है। तो यहाँ पे आप देखो पीके जो है वो कैसे डिपेंड कर रहा है, के पे। आपको अगर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल डिपेंड कर रहा है, बिल्कुल गलत। ओके, यहाँ आप ध्यान दो, ये माइनस चार्ज है, तो माइनस चार्ज अगर ऊपर जाएगा लॉग के, तो के पे चार्ज चला जाएगा -1, और के पे माइनस चार्ज जाने का मतलब log 1/k है ना। इसका मतलब पी के इज इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू 1/k, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू के। इट मीन्स डिसोसिएशन कांस्टेंट बढ़ेगा तो पी के वैल्यू क्या हो जाएगी, घटेगी। और आपको मालूम है डिसोसिएशन कांस्टेंट कब बढ़ता है, जब एच प्लस बढ़ता है, अभी भी आपने पढ़ा था। इट मीन्स एच प्लस बढ़ता है ना। तो आप एक ऑर्डर ये लिख सकते हो, पी के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू 1 के, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू एच प्लस। इट मीन्स एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ेगी तो पी के वैल्यू क्या हो जाएगी, घटेगी। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि स्ट्रॉन्ग एसिड हैव लेस पी के वैल्यू। ओके, लेस पी के वैल्यू, ये इंपॉर्टेंट है। कभी कभी ऑर्डर आता है, पी के वैल्यू का ऑर्डर लिखिए आप पी एच वैल्यू का ऑर्डर लिखिए, और कभी कभी हमसे मिस्टेक हो जाता है कि हम उल्टा ऑर्डर लिख के आ जाते हैं। इसलिए ध्यान से हमें पीके पूछा है या पीएच पूछा है, ये ध्यान रखना होता है। स्ट्रॉन्ग एसिड हैव लेस पीके वैल्यू, एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ। मान लो आपके पास एक एसिड ए है जिसका पीके वैल्यू क्या है, PK1 वैल्यू 2.36 है, और PKA2 वैल्यू मान लो आप बी कोई एसिड है जिसका वैल्यू है 4.63। तो आपको बताना है एसिडिक स्ट्रेंथ किसका ज्यादा होगा, एसिडिक स्ट्रेंथ किसका, जिसका ज्यादा पीके वैल्यू उसका एसिडिक स्ट्रेंथ उतना ही कम हो जाएगा। अभी अभी हमने बात किया था, तो ए इज मोर एसिडिक देन बी, ये ऑर्डर हो जाएगा। लेकिन नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो ये हमें समझ में आ गया। अब एसिडिटी किन किन बातों पर डिपेंड करेगी,
उस चीज को समझते हम लोग, ठीक है, खास करके जब कार्बोक्सिलिक एसिड बेंजोइक एसिड रहेगा तो, खास करके जब बेंजोइक एसिड होगा तो इस क्लास में इतना ही, नेक्स्ट क्लास में हम लोग मिलेंगे और चीज़ों के साथ इसको आगे कंटिन्यू करेंगे हम लोग, ठीक है। तब तक के लिए थैंक यू। अगर आपको हमारा लेक्चर अच्छा लग रहा है तो आप सब्सक्राइब, आप शेयर कर सकते हो हमारे चैनल को, और साथ साथ हमारे साथ जुड़ सकते हो टेलीग्राम ग्रुप पे, जहाँ पे आपको सोल्यूशन भी मिलेगा। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग द लेक्चर।